स्कॉर्पियो इसका भी नॉइज आ रहा था इजियर से। इग्निशन ऑन करा, न्यूट्रल साइलेबा, क्लास टू दबाइलेबा मरा रेस दिया ऑल ऑफ दिया ऑल ऑफ तो बाहर से कहीं से एयर ले रहा है, उस तरह से साउंड है। तो हम लोगों ने पूरा चेक किया तो पता चला ईजियर ही टूटा हुआ है। ये देख रहे हैं, ये ईजियर देख रहे हैं, ये पूरा गुड़ी से टूटा हुआ है। साउंड पकड़ में नहीं आ रहा था, तो अभी देख रहे हैं कि ईजियर ये टूटा हुआ है। तो इसका भी खोलते हैं ईजियर, वहाँ से यहाँ से ये सब डिस्कनेक्ट करके ईजियर को खोल के एक बार इसको देखते हैं। तो बने रही मेरे से। इंजन में जो नॉइज़ था वो कटक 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 करके था, और आपका जैसे कहीं से एयर ले रहा है सी करके, जैसे ये जो सुन रहे हैं कटक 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 आवाज़ कर रहे हैं, उस तरह से आवाज़ था। और सी जैसे इंटरकूलर का कोई भी पाइप फटा हुआ है उस तरह से आवाज़ कर रहा था। तो अभी इसको खोलते हैं। ये है, टूट गया, यहाँ से टूटा है, देख रहे हैं। तो इसको अभी खोल के पूरा अच्छी तरह से वेल्डिंग मार देंगे। इसको खोल के यहाँ वेल्डिंग मार देंगे, बस इसी का साउंड आ रहा था। ईजियर कंप्लीट गंदा होके रखा था, तो इसको भी सफाई कर रहा है। ये देख रहे हैं, ये देखिए ईजियर में इससे क्या निकल रहा है, देख रहे हैं पूरा। ये है ईजियर का कंडीशन, देखिए ईजियर का कंडीशन देखिए। तो इसका जितना भी छेड़ा है अभी पूरा छेड़ा को क्लीन करेंगे पूरा। लोगों ने इसको अभी अच्छी तरह से वेल्डिंग मार के लेके आए, देख रहे हैं पूरा राउंड वेल्डिंग हो गया। इसका जो था गंदगी, इसको थोड़ा अभी सफाई कर लेंगे और इसको फिटिंग कर देंगे। हालांकि जितना भी ये लाइन है, लाइन को मैंने क्लियर कर दिया है, देख रहे हैं। सिर्फ इसको थोड़ा भी क्लीनर देके क्लीन करके फिटिंग करते हैं, हो गया। हाँ, ईजियर को अभी फिटिंग कर रहा है, देख रहे हैं लगा रहा है कंप्लीट। ऐसे फुलन वगैरह निकली थी क्या? नहीं, अभी वो जो नॉइज़ था वो नॉइज़ नहीं है अभी। ओके, हो गया अभी। हालांकि गाड़ी में पहले स्मोक का प्रॉब्लम था थोड़ा, ईजियर जाम होने के कारण से। अभी ईजियर भी सफाई कर देने के बाद स्मोक नहीं है और पिकअप भी बहुत अच्छा है। तो ओके, थैंक यू सो मच, मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ।